हेलो दोस्तों, नमस्कार। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा आज दिनांक 11 अक्टूबर 2022 को यह सूचना और विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसमें आरक्षी नापू पद पर मृतक आश्रित के रूप में पुरुष और महिला अभ्यर्थियों की भर्ती 2022 के संबंध में यह विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसमें मृतक आश्रित का रिजल्ट घोषित किया गया है। इसमें लिखा है, सेवा काल में दिवंगत पुलिसकर्मियों के आश्रितों को मृतक आश्रित के रूप में आरक्षी नागरिक पुलिस के 34 पदों पर सेवा योजना हेतु अनुमोदन अभ्यर्थियों की सूची के साथ अधियाचन उपलब्ध कराया गया था। उपरोक्त के संदर्भ में अवगत कराना है कि पुलिसकर्मियों के आश्रितों की भर्ती हेतु प्राप्त अधियाचन के क्रम में बोर्ड द्वारा आरक्षी नागरिक पुलिस के पद पर सेवा योजना हेतु चयन हेतु दिनांक 12 और 13 अप्रैल को शारीरिक दक्षता परीक्षा दौड़ संपन्न कराई गई थी। उक्त शारीरिक दक्ष परीक्षा दौड़ में नियमों के अधीन दिए गए प्रत्यावेदन किन्हीं कारणों से अनुपस्थित कुल 4 आरक्षियों को पुनः अवसर प्रदान करते हुए इनकी शारीरिक दक्षता परीक्षा दिनांक 28 जुलाई को पुनः कराई गई थी। उक्त शारीरिक दक्षता का परिणाम निम्नवत है। दोस्तों, इनकी परीक्षा पहले 12 अप्रैल और 13 अप्रैल को कराई गई थी, जिसमें ये किन्हीं कारणवश अनुपस्थित हो गए थे। फिर से इन्हें एक मौका दिया गया और इनकी परीक्षा 28 जुलाई को कराई गई और उसके बाद इनका ये रिजल्ट रहा है, जिसमें चयनित कोई नहीं हुआ है। अचयनित एक अभ्यर्थी हुआ है और 3 अभ्यर्थी इसमें अब्सेंट रहे हैं। पहले भी अब्सेंट रह चुके हैं और इस बार भी ये अभ्यर्थी अब्सेंट हो चुके हैं, जिसमें से एक आरक्षी उपस्थित हुआ जो नोट सिलेक्ट हुआ है। निरंजन सिंह, आशीष कुमार, ऋषभ मिश्रा, ये लोग अब्सेंट हुए हैं। अब इनके द्वारा फिर से कोई रीजन दिखाया जाएगा कि हम इस वजह से अब्सेंट हो गए, तो भर्ती बोर्ड निर्णय लेकर दोबारा परीक्षा करा सकते हैं। अब ये कैंडिडेट तो नोट सिलेक्ट हुआ, तो आरक्षी के लिए इनके लिए आवेदन किया था। अब इनको एक ऑफर दिया जाएगा, जो नोट सिलेक्ट हुए हैं, यदि ये 4th क्लास के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये एप्लीकेशन दे दें, तो ये 4th क्लास में भर्ती हो सकते हैं। पहले इन्हें एक लेटर इशू किया जाएगा। यदि आप 4th क्लास के लिए इच्छुक हैं तो आप अपना आवेदन पत्र उपलब्ध करा दें। उसके बाद 2 महीने बाद फिर एक प्रार्थना पत्र दिया जाएगा और उसके बाद भी ये कैंडिडेट नहीं उपलब्ध कराते हैं तो इनकी फाइल क्लोज कर दी जाएगी और इसके बाद इनके परिवार के किसी भी सदस्य को नौकरी दिए जाने का कोई प्रावधान नहीं रहेगा। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।